क्या आपको दिन में नींद आती है या काम करते समय पे आलस लगता है? तो ये आपके लिए है। ये हो सकता है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। ये एक डिसीज का नाम है। इस डिसीज में हम रात में जब सोते हैं तो खर्राटे मारते हैं। खर्राटे मारते मारते हमारे सांस की नली ब्लॉक हो जाती है, तो ऑक्सीजन का सप्लाई ब्रेन का कम हो जाता है और उसके वजह से ब्रेन के अंदर थोड़ी सूजन आती है। तो दिन भर रात भर हम जब सोते हैं तो हमको क्वालिटी स्लीप नहीं आती है। तो इसके लिए दिन भर में हम बैठे बैठे जहाँ पे भी बैठे तो हमको नींद आती रहती है। तो ये डिसीज ट्रीटेबल है। इसके लिए हमको डॉक्टर की सलाह लेने की जरूरत है।